بسم الله الرحمن الرحيم وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون محترم سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھیو جیسے کہ آپ حضرات نے سنا آج اوقاف شارقہ کی طرف سے اس مسجد میں اس وقت یہ مجلس جو منعقد ہوئی ہے اس کا عنوان ہے الاحسان فی الاسلام اسلام میں احسان کا مقام و مرتبہ اسلام میں احسان کا بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے بلکہ اسی احسان کو دین قرار دیا گیا ہے اور رب العالمین نے قرآن پاک کی اسلامی احکام اور آداب کی سب سے بڑی آیت سورۃ النحل کے اندر جن تین باتوں کا حکم دیا ان میں احسان بھی ہے رب العالمین نے فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان اے لوگو اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتے ہیں تین باتوں کا ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى اللہ تم لوگوں کو حکم دیتے ہیں عدل کا احسان کا اور قرابت داروں کو دینے کا یہ تین باتوں کو حکم دیا پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيَنْهَا عَنِ الْفَحَشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ اور تین گناہوں سے تم کو روکتے ہیں فحشا سے منکر سے اور اسی طرح سے اللہ ظلم اور زیادتی سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اعظم آیت فی القرآن قرآن کے اندر حلت اور حرمت اور اسلامی احکام اور آداب کی سب سے بڑی آیت یہی ہے سورۃ النحل کی اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت پر کو سمجھنے کے توفیق نصیب فرمائے قرآن پاک کے اندر اور بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے احسان کا تذکرہ کیا ہے سورۃ الرحمن کے اندر اللہ نے فرمایا هل جزاء الاحسان الا الاحسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں سنن ابن ماجہ وغیرہ کی حدیث کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اے لوگو ان اللہ کتب علیکم الاحسان فی کل شیء اے لوگو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان فرض قرار دے دیا ہے احسان کس کو کہتے ہیں احسان کیا چیز ہے عربی زبان میں احسان ہے حسن سے حسن کے معنی اتنی خوبصورتی اور اچھائی کی اسی سے ہے حسنہ اور حسنات
तो खूबसूरती, हुस्न व जमाल, खूबसूरती, किसी चीज़ को अच्छा से अच्छा होना, इसको अरबी ज़बान में क्या कहते हैं? हुस्न। हुस्न उसी से है एहसान। शरीयत के इस्तिलाह में एहसान किसको कहते हैं, उसको समझने के लिए नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस की तरफ वह निगाह डालना ज़रूरी है। पूरी सहाबा सित्ता की तकरीबन हदीस उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी, उसका नाम है हदीस जिब्राइल। हदीस तो बड़ी तवील है, लेकिन उसका खुलासा ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मजलिस में बैठते थे तो इतनी सादगी के साथ आप रहते थे, सहाबा में इतनी सादगी के साथ उठना बैठना मिलना जुलना आपका था कि बाहर का कोई आदमी आता था तो उसे मालूम नहीं पड़ता था कि इसमें रसूल कौन है और उम्मती कौन है। बड़ी सादगी थी। ऐसे ही ज़मीन पर मस्जिद के अंदर बैठे हैं, चारों तरफ से लोग मौजूद हैं, करीब हैं दूर सब बैठे हुए, तो लोगों को बड़ा मसला बनता था। इन्हीं अय्याम में एक मरतबा सहाबे कराम ने नबी अलैहिस्सलाम से कुछ सवालात किया, आपने जवाब दिया, लोग कुछ बेजा सवाल करने लगे तो नबी अलैहिस्सलाम को गुस्सा हुआ आया, आने फरमाया सलूनी अम्मा अशे, तुम जो पूछना चाहते हो पूछो, मैं जवाब दूंगा। चलो, अब उसमें एक साहब ने सवाल किया, या रसूलल्लाह वो अगर किसी का ऊंट गायब हो जाए तो क्या किया जाए, किसी की बकरी गायब हो जाए तो, सबका जवाब। यहाँ तक आखिर में एक साहब ने कहा मेरा बाप कौन है, बेतुका सवाल। बात चली थी कि गिरी पड़ी चीज़ें जो हैं अगर किसी ने उठा लिया, किसी का ये मोबाइल मिल गया, किसी का बटुआ मिल गया, किसी का कुछ सामान मिल गया, तो आपने साथ फरमाया कि ऐसा करो उसको उठा लो और उसे ऐलान करो, साल भर ऐलान करो, नाम ना बताओ, उसकी कैफियत ना बताओ, ऐलान कर दो भाई मुझे इतना हमें कुछ रकम मिली हुई है या हमें कोई एक मोबाइल मिला हुआ है, अलामत बता करके ले जाएं। साल भर ऐलान करो, अगर कोई सही तारुफ करवा के ले ले बता दे तो दे दो, वरना साल भर के बाद तुम्हारी हो जाएगी। आसान सा मसला था। फिर एक साहब ने कहा अगर बकरी मिल जाए किसी की गायब हो जाए तो, अल्लाह रसूल ने फरमाया बकरी पकड़ लो, नहीं तो रात को बकरी इधर उधर जाएगी तो भेड़िया और शेर आए भेड़िया कहीं चिड़फाड़ डालेगा, बेहतर है पकड़ लो। ठीक है, फिर अब कुछ लोगों की सवाल करने की आदत होती है, नबी अलैहिस्सलाम को गुस्सा आता जा रहा है दीन के सवाल करने के बजाय कुछ और। एक साहब खड़े हो गए, अल्लाह रसूल अगर ऊँट किसी के गायब हो जाए तब, आने फरमाया ऊँट से तुम्हें क्या पड़ी हुई है, ऊंट इतना छोटा भी नहीं कि उसको शेर और भेड़िया निकल जाए, और इतना छोटा नहीं कि उसको तुम अपने घर में ला करके चोर छुपा सके, अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा बनाया है कि वो कभी भूखा प्यासा नहीं, क्यों पूरे क्रेन के मारने उसकी गर्दन होती है, ऊंचे से ऊंचे दरख्त के पत्ते खाकर के जिंदगी गुजार लेगा, उसकी क्या पड़ी है, ऊंट को छोड़ दो, ऊंट ढूंढने वाला जंगल में जाएगा, ऊंट ढूंढने तुम्हारे पास क्यों आएगा। ये बात हो रही थी, इतने में एक साहब खड़े हुए, मेरा बाप कौन है, मन अभी अल्लाह अकबर, अब भाई तुम्हारा बाप कौन है, माँ से पूछो, खानदान से पूछो, अल्लाह का रसूल इसलिए थोड़ी आए कि सबके बाप का नाम बताए, अब बेतुका सवाल, अल्लाह ताला के रसूल पर तुम्हारा बाप फना है। फिर आपने फरमाया खबरदार ऐसे बेतुके सवाल ना करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों को अदब सिखलाने के लिए कुरान पाक की आयत नादिर कर दी, ऐ ईमान अल्लाह तसअलू अन अशिया इन तुबदलकुम तसुकुम, नबी से बेना सवाल ना करो, नबी तो जवाब दे देंगे, अगर नबी को जवाब नहीं आएगा तो हम नबी को बता देंगे जवाब दे देंगे, लेकिन कहीं ऐसा ना हो जवाब सुन लोने के सुन लेने के बाद तुम्हें बाद में शर्मिंदगी उठानी पड़े, पता नहीं तुम्हारा अब तुम अपने असली बाप के थे, जाहिलियत में हराम कारियां आम थी, पर्दा पड़ा हुआ है, अब पर्दा पर छुपा रखो, उससे तुम्हारे में तुम्हें क्या सवाल करना है। बहरहाल इस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना कर दिया, बेजा सवाल ना करो। साहब इकराम बहुत ही ज़्यादा डर गए, लेकिन अब सवाल नहीं करते तो बहुत सारे उलूम से महरूम हैं। कोई आदमी सवाल करता था नबी अलैहिस्सलाम जवाब देते थे तो लोगों के इल्म में इजाफा होता था। अल्लाह ताला ने सवाल करना मना कर दिया, सहाबे कराम डर गए, खामोश बैठे हुए, लेकिन बाद सहाबे कराम जिसको इल्म का बड़ा शौक था वो कहते हैं हम सवाल तो नहीं करते थे लेकिन अल्लाह ताला से दुआ करते थे, अल्लाह
कोई ऐसा बद्दू भेजे जिसको ये पता ना हो कि अल्लाह ने सवाल करना मना किया है। वो आके पूछेगा तो इल्म, लेकिन वो बद्दू हो लेकिन अकलमंद हो, ऐसा नहीं कि आए तो बेतुका सवाल करे। अल्लाह कोई एक बद्दू भेज जो अकलमंद हो, सूझबूझ वाला हो, सवाल करे तो काम का सवाल करे जिससे हमारे इल्म में इजाफा हो। और अल्लाह ऐसा बद्दू नहीं भेजना कि आकर के बेतुका सवाल करने लगे। वो सहाबी कराम दुआ करते थे, उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु भी उसी में थे जो दुआ करते थे। कहते हैं एक दिन हमेशा खामोश हम लोग बैठते थे, सवाल नहीं करते, इल्म में इजाफा नहीं होता। कहती अचानक भरी मजलिस में एक शख्स काले काली दाढ़ी, काले बाल, नूरानी चेहरा, सफ़ेद लिबास, बड़ा ही बावकार और जीवकार इंसान आया। और आने के बाद पीछे बैठने के बजाय वो सीधे आया और नबी अलैहिस्सलाम के पास आकर के घुटना टेक करके बैठ गया। और वअस्नदा रुकबतैहि इला रुकबतैहि, और उसने अपने घुटने जो है जैसे तशहुद में आप बैठते हैं ऐसे तशहुद में बैठा और अपने दोनों घुटनों को नबी अलैहिस्सलाम के घुटनों से बिल्कुल सटा दिया, मिला दिया। हम लोग कहते हैं बड़ा बेअदब इंसान है, लेकिन मुश्किल क्या है कि हम में से कोई नहीं पहचानता कि आने वाला इंसान कौन है। हम लोग कहते हैं है तो ये कोई नया आदमी, यहाँ का नहीं है मदीने का। अगर मदीने का होता तो हम लोग पहचानते, मदीने का नहीं है। कुछ लोग कहते हैं भाई अगर मदीने का नहीं है, बाहर का है, मुसाफिर, तो मुसाफिर आता है तो बाल बिखरे होते हैं, कपड़े मैले कुचैले होते हैं, गर्द गुबार, ये तो बिल्कुल मालूम पड़ता है ताज़ा फ्रेश, कोई गर्द गुबार धूल मिट्टी है ही नहीं इस पर, तो मालूम पड़ता है यहीं का रहने वाला है। कहते इसी कश्मकश में थे, इतने में वो शख्स नबी अलैहिस्सलाम के रान मुबारक का अपना हाथ मारा जोर से और कहा या मुहम्मद सल्लम अखबिरनी अनिल ईमान। सहाबा की तमन्ना अल्लाह ने पूरी कर दी। सहाबा चाहते थे कोई अकलमंद आए, बद्दू जिसको पता ना हो कि अल्लाह के रसूल ने सवाल करने से मना कर दिया है, और अकलमंद हो और ऐसा सवाल करे जिससे हमारे इल्म में इजाफा हो। अल्लाह ने सहाबा की तमन्ना पूरी की, जोर से आपके रान मुबारक पर मारा और कहा या मुहम्मद अखबिरनी अनिल ईमान, आप ईमान के बारे में बताए। कहते जब उसने सवाल किया तो हम लोग उतना मायूस हो गए, हमने तो सोचा था कोई अकलमंदी के सवाल करेगा, कोई बड़ा सवाल, ये तो बिल्कुल अनपढ़ मालूम पड़ा, इसको तो भी ईमान ही और इस्लाम ही नहीं मालूम है, इतना तो मुझे मालूम है। हम लोग जरा मायूस हुए, लेकिन आपने जरा बराबर गुस्से का इजहार ना किया। उसने जैसे कहा अखबिरनी अनिल ईमान, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अंतुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व कदर खैरिही व शर्रिही व बाअसे बादल मौत। ईमान के जो छह अरकान हैं आपने बता दिया। जब आपने जवाब दे दिया तो उसने कहा शाबाश सदकता। अब हम लोगों की हैरत और बढ़ गई, सवाल तो बड़ा मुख्तसर किया, मालूम पड़ता है कि बिल्कुल अनपढ़ है, लेकिन जवाब पा जाने के बाद ताईद कर रहा है, इसका मतलब कि मालूम पता बड़ा पढ़ा लिखा है उस्ताद। जैसे उस्ताद शागिर्द से पूछता है, जवाब सही मिल जाने के बाद उस्ताद शाबाशी देता है, ये तो अजीब मामला है। कहते फिर उसने दूसरा सवाल किया और कहा कि या मुहम्मद सल्लम अखबिरनी अनिल इस्लाम, आप हमें इस्लाम के बारे में बताए, इस्लाम क्या है। रसूलुल्लाह सल्लम ने इरशाद फरमाया अरे इस्लाम है अंतशहद अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीमिस्सला व तुतिज़्ज़का व तसूम रमज़ान व तहुज्जुल बैत इन इस्तता'ता इलैहि सबीला। अब आपने अरकान खमसा, इस्लाम के पांच अरकान थे, वो पहले ईमान के छह अरकान और बाद में इस्लाम के पांच अरकान, अरकान खमसा जिसको कहते बुनियल इस्लाम वाला खम्स। फिर उसने कहा सदकता, जवाब 100% आपका सही है। फिर उसके बाद तीसरा सवाल किया, कहा अखबिरनी अनिल एहसान, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें एहसान के बारे में बताएं, जो आज मौजू है एहसान किसको कहते हैं।
آپ نے فرمایا اخبرنی ان، اس نے کہا اخبرنی ان الاحسان، آپ مجھے احسان کے بارے میں بتائیں کہ احسان کیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اللہ کے بندے احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسی کرو، ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسی کرو گویا کہ تم اپنی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. یہ تمہارا تصور، یہ تمہارا ایمان و یقین ہو کہ تم اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَا، اگر اتنا تصور نہ پیدا ہو سکے، یہ خیال نہ ہو سکے، تو کم سے کم اتنا خیال تو ضرور کرو کہ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، وہ تو ہر حال میں تم کو دیکھ ہی رہا ہے. یہ ہے احسان. اس نے کہا صدقتا، احسان کی بھی تعریف آپ نے بالکل صحیح جواب میں بتایا. پھر اس نے کہا اچھا اخبرنی عن الساعۃ، آپ ذرا قیامت کے بارے میں آئیں گے، قیامت کب آئے گی؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساتھ نمایا مل مسئول انہا بعالم من السائل، جہاں تک معاملہ قیامت کا ہے، قیامت کا آنا یقینی ہے، معلوم ہے، لیکن تم یہ پوچھتے ہو کب آئے گی، کس سن میں آئے گی اور کس مہینے میں، تو یہ تو ایسا سوال ہے بھائی مسئول، جتنا مجھ کو علم ہے اتنا، جتنا آپ کو علم ہے اتنا ہی مجھے علم ہے. یہ تو ان پانچ باتوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو اس کا علم ہے ہی نہیں. کہا صدق تھا. آپ نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے، بات آئی اچھا ایسا کرو قیامت کی نشانیاں ہی سنا دو کچھ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساتھ فرمایا اخبرنی، قیامت کی نشانیاں یہ ہیں ان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاء یتطاولون بالبنیان وان تلد الامۃ ربتها او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ہاں نے فرمایا قیامت کی نشانیاں تو بتا دیتا ہوں، اور ان میں ایک نشان ہے، دو تین نشانیاں یہ ہیں. نمبر ایک ان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ، ننگے پیر، ننگے بدن گھومنے والے، ننگ بغیر جوتے چپل کے گھومنے چلنے والے، بکریوں کے پیچھے بکری چر رہے کر کے بکریاں چرانے والے، یہ لوگ ان کے پاس اتنی دولت آ جائے کہ یتطاولون بالبنیان، اونچی اونچی بلڈنگیں اور ٹاور بنانے میں ایک دوسرے پر فخر کرنے لگے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فکر لگ جائے، یہ قیامت کی نشانی ہے. یہ ہو جائے تب سمجھو کہ اب قیامت قریب آ چکی ہے. اور ایک نشانی آپ نے اور بتائی، فرمایا وَأَن تَلِدَ الْأَمَةُ رَبَّتَهَا، اور قیامت کی ایک بڑی نشانی یہ بھی ہے جو بتا دوں کہ مائیں ایسی بچیاں جننے لگیں جو خود بچیاں ماں کو اپنی بیٹیوں کی طرح اپنے استعمال اور اپنی خدمت میں لانے لگیں. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ قیامت کی نشانیاں ہیں. بہرحال یہ بات ہوئی، اتنے میں کہا السلام علیکم، سائل نے سوال کیا اور چلا گیا، نہ اپنی مقصد بتایا، نہ اپنا نام بتایا، نہ آنے جانے کی تفصیل بتائی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب وہ چلا گیا تو آپ کو فکر لائی کہ فرمایا ردو علیہ، اس کو ڈھونڈو کہاں گیا، پکڑ کے لاؤ، بلا لاؤ اس کو. اب لوگ اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے، حضرت ابو ہریرہ گئے، حضرت عمر فاروق، صحابہ کرام کے جماعت ادھر ادھر دوڑی اور مدینے کی ساری گلیاں چھان ڈالے، کہیں اس شخص کا پتہ ہی نہیں چلا، کوئی بتا ہی نہیں سکا کہ ادھر سے ایسا آدمی گزرا ہوا ہے. تنگ آ کر کے عمر فاروق تو اپنے گھر چلے گئے اور دوسرے لوگ، کچھ صحابہ کرام آئے، اتنے میں اللہ آنے کے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی آپ پر آ گئی. آپ نے پوچھا کیا ہوا، لوگوں نے کہا یا رسول اللہ وہ تو ایسا سائل غائب ہو گیا کہ اس کا پتہ ہی نہیں وہ کہاں چلا گیا. آپ نے ہنس دیا اور فرمایا وہ تمہیں نہیں ملے گا، وہ آدمی تھا ہی نہیں. ہاں ذاک جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، وہ اصل میں جبرائیل امین تھے،
और तुम तमन्ना करते थे कि कोई बद्दू आए सवाल करे ताकि हमें अरे दीन की तफसीलात मालूम हो। अल्लाह ताला ने तुम्हारी सहाबा की तमन्ना को की ऐसी कदर किया कि बद्दू के बजाय सीधे आसमान से जिब्राइल अमीन को भेजे। इससे अंदाजा लगता है एक इंसान के अंदर अगर इल्म हासिल करने का शौक हो, फिक्र हो, तड़प हो और जज्बा हो तो अल्लाह ताला उसके लिए इल्म हासिल करने का रास्ता कैसे आसान करते हैं। अल्लाह हम सब के अंदर इल्म हासिल करने का शौक और जज्बा पैदा कर दे। फिर आपने फरमाया तुम लोहारे पास जिब्राइल अमीन आए थे युअल्लिमुकुम दीनकुम ताकि वो सवाल करें मैं जवाब दूं और जिब्राइल अमीन के जरिए अल्लाह ताला तुम्हारा इल्म तुम्हें सिखा दे। ये है मेरे भाइयों दीन इस्लाम। और इस हदीस के नकल करने का मकसद सिर्फ ये था कि एहसान, एहसान का मतलब क्या हुआ, अंतअबुदल्लाह का अन्नका तरा फइन लम यकुन तरा फइन लम तकुन तरा हो फइन्नहु यराक। ऐ लोगों तुम अल्लाह की इबादत ऐसी करो जैसे कि तुम अल्लाह ताला को अपनी आंखों से अपने सामने देख रहे हो। और अगर इतना तस्वूर नहीं होता तो कम से कम इतना ख्याल तो जरूर होना चाहिए कि हम नहीं भी देख सकते तो अल्लाह ताला हमको देख रहा है, इतना तस्वूर होना चाहिए। इस्लाम इसी को एहसान कहता है। और ये तस्वूर सबसे पहले तो इबादात में 24 घंटे होना चाहिए, तस्वूर हर इबादत में, हर हाल में, सोते उठते बैठते जागते हर वक्त इंसान का ये तसव्वुर हो एहसान का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा। ऐ लोगो इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम पर एक रकीब है। आप हजरात जानते हैं रकीब का माना क्या होता है। और आज तो एहसान का मतलब बहुत आसान हो गया है समझना। रोड पर कैमरे लगे हुए हैं, अगर कैमरे का सिर्फ डिब्बा लगा दिया जाए या आपको ईमान यकीन है कि हाँ कैबन 80 का रोड है, अगर हमने 90 किया तो कैमरा खर्च से मार देगा। आप कैमरे से इतना डरते हैं अगर से खाली डब्बा भी रख दिया जाए जब भी आप अपनी स्पीड को खत्म कर लेते हैं। इसी को कहा जाता है मुराकबा, इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा। ऐ लोगों अल्लाह तुम पर रकीब निगरा है, देख रहा है। जरा सोचो आज इंसान एहसान का मतलब जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अंताबुद अल्लाह का अन्ना का तरह, तुम ये तसव्वुर रखो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, आज बहुत आसान हो गया समझना। आज इंसान लिफ्ट में जाता है जर्रा बराबर हरकत नहीं करता, क्यों, एक बटन नजर आ रहा है, छोटा सा बटन नजर आ रहा है। अल्लाह के बंदो जरा सोचो, और मुमकिन है कि लाइट चली जाए, मशीन खराब हो जाए तो बटन भी खत्म हो जाए, लेकिन इंसान पर कैमरा नहीं, अल्लाह मुराकिब है, अल्लाह इंसान की निगरानी कर, तुम क्या कर रहे हो। वला इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा, आप जरा सोचें अल्लाह ताला ने इंसान के लिए कैसे किस तरह से इंसान को घेर दिया है। इंसान अपने अंदर एहसान पैदा करे। नंबर एक जरा देखो, इन्नल्लाह कान अलैकुम रकीबा, अल्लाह ताला खुद रकीब है, वो आपकी एक एक हरकत को देख रहा है। नंबर दो, इंसान के दोनों कंधों पर अल्लाह ने किसको मुकर्रर कर रखा है, अल्लाह ने फरिश्तों को, वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन। मेरे बंदो कहीं ऐसा ना हो कि तू क़यामत में कहो अल्लाह ताला नहीं नहीं आपकी निगाहों ने खता किया, मैंने ये किया ही नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हमने हुज्जत के लिए ये चांस नहीं है, हमने तुम पर किरामन कातिबीन को मुकर्रर किया है। वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन, तुम्हारे आमाल की हिफाजत करने वाले, रिकॉर्ड करने वालों को हमने तुम्हारे ऊपर मुकर्रर कर दिया है। और कातिबीन, जो कुछ तुम करते हो और कहते हो उसको वो लिख लेते हैं। मा यल्फिज़ु मिन कौलिन इल्ला लदैही रकीबुन अतीद, बंदा जबान से जो कुछ निकाला अल्लाह ताला फरमाते किरामन कातिबीन ने उसको रिकॉर्ड कर लिया। दो, नंबर तीन मेरे भाई और सूरत में अल्लाह खुद रकीब है, किरामन कातिबीन को मुकर्रर किया है, फिर इस जमीन को, आप जहां खड़े होते हैं
जहां चलते हैं, जहां बैठते हैं। अल्लाह ताला ने जमीन को भी हुक्म दे दिया है, जमीन को भी हुक्म दिया है कि ऐ मेरी जमीन, ये मेरा बंदा 24 घंटे में तुम पर कहां बैठ करके, खड़े हो करके, लेट करके क्या क्या करता है। अल्लाह ने जमीन को हुक्म दिया पूरा रिकॉर्ड इसका तैयार करना। इंसान कहां अल्लाह ताला की पकड़ से भाग सकता है, कैसे इंसान गाफिल हो सकता है। खुद अल्लाह उसके साथ साथ किरामन कातिबीन, और जहां आप खड़े हैं वो जमीन। यौमइदिन तुहद्दिसु अखबारहा बिअन्न रब्बका औहालहा। इसीलिए हदीस के अंदर आता है सही मुस्लिम की हदीस, कियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन एक बंदे को सामने बुलाएगा और बुलाने के बाद सारे गुनाहों को रख दिया, बंदा ये तूने गुनाह किया है, अल्लाह ताला मैंने तो इतना गुनाह नहीं किया था जितना फरिश्तों ने नोट कर रखा है। फिर क्या हुआ, हो सकता है किसी और के गुनाहों किरामन कातिबी ने मेरे नाम आमाल में दर्ज किया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह फरमाते नहीं तुम्हारे गुनाह, लेकिन बंदा मानने ही के लिए तैयार नहीं। नबी अलैहिस्सलाम हदीस बयान करते करते हंस पड़े तो सहाबा से फरमाया तुम लोग पूछते क्यों नहीं कि मुझे हंसी आ रही है। साहबा ने कहा यार रसूल खुतबा देते हुए मिंबर पर आप हंस पड़े, यही तो बड़ी हैरत है। आने फरमाया बंदा अल्लाह से बहस करना चाहे कर रहा है, वही मुझे हंसी आ रही है। बंदा अल्लाह की गिरफ्त से निकल सकता है कहीं, यार रसूल क्या हुआ। कहता अल्लाह ये सारे गुनाह मेरे नहीं है। अल्लाह ने फरमाया अच्छा कुछ तो तूने किया है, कैसे अल्लाह इकरार करवाया, कुछ तो गुनाह तुमने किया है। अब बंदा सोचता है सबका इनकार कर देंगे तो मुश्किल है, इसलिए कहता है अल्लाह इतना इतना ये गुनाह तो मैंने किया, बाकी हमारे नहीं है। अल्लाह ने फरमाया ठीक है, आरज़ू अन के बार यहां सिगार के बार इसके जितने गुनाहों का इनकार करता है छोड़ दो, और जितने गुनाहों के इकरार करता है बाकी रखो। फिर अल्लाह ताला इकरार कैसे करवाता है, जिस पर नबी अलैहिस्सलाम को हंसी आई। फिर अल्लाह ताला पूछते हैं बंदे इतनी देर तक तुझको परेशानी हुई हश्र के मैदान में हैं, और तेरे गुनाह नहीं दूसरे के गुनाह थे, तो हम ऐसा करते हैं, ऐसा कर कि बहुत देर तक परेशान होता रहा फरिश्तों, ऐसा करो ये जितने गुनाहों का इकरार किया है चूंकि बहुत परेशान किया गया इसको, इसलिए इसको एक गुनाह के बदले एक नेकी दे दो। हाँ एक गुनाह के बदले एक नेकी। बंदे ये पता नहीं कि अल्लाह हमसे क्या इकरार करवाना चाहता है। दे दिया अल्लाह ने, फरिश्तों ने दिया एक नेकी दो नेकी जितने गुनाह थे। अब नेकियां जल्दी खत्म हो गई तो भूल गया, कहता यार अभी फाल तो वशिया आलम मराहा होना, मैंने तो और बहुत सारे गुनाह किए थे, फरिश्तों ने रिकॉर्ड नहीं किया। देखा आपने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े, जरा देखो बंद अल्लाह ताला अगर बंदे को पकड़ना चाहे, गुनाहों का इकरार करवाना चाहे, तो उसके सामने बहुत सारे रास्ते हैं मेरे भाई। एक तो ये है यौमइदिन तुहद्दिसु अखबारा, जमीन रिकॉर्ड करती है, हैं ये इंसान मेरे यहां मेरे ऊपर बैठ के खड़े हो करके फला दिन फला तारीख फला टाइम इसने हमारे पास बैठ करके हम पर खड़े हो करके ये गुनाह या एक नेकी की है। ये हो गया नंबर चार। मेरे भाइयों एहसान हमारे अंदर आ जाए, हर हर मौके पर हमारा ध्यान हो। हम यहां आपसे बातें कर रहे हैं तो हमें भी हो कि अल्लाह ताला हमारे सामने, अल्लाह हमको देख रहा है। अगर मैंने कोई गलत बात हेरा फेरी करके बयान किया तो नहीं बच सके, अल्लाह ताला हमारी गिरफ्त करेगा। तो कभी मौलवी झूठ बोलेगा ही नहीं, तकरीर में कोई वक्त जाए ही नहीं करेगा। क्यों? एहसान उसके अंदर है, जरूरत है दोस्तों एहसान की। रसूलुल्लाह सल्लम इरशाद फरमाते हैं और आगे तरह बढ़ो। नबी एक यमन का एक शख्स निकला, नबी नम यमन से चला और नबी अलैहिस्सलाम के पास मदीने तैयबा पहुंचा। आने के बाद उसने मेरी बड़ी तकलीफ बड़ी मशक्कतें बयान की और आया था सिर्फ इल्म हासिल करने के लिए, आपसे कुछ सीखने के लिए। बड़ी तकलीफ बयान किया, आने फरमाया सुन ले उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है,
उस जात की कसम जिसने हमें नबी बनाया है, अपने घर से निकला तू मदीने तक, मा बररत बिहजरिन वला शजरिन वला वबरिन, अल्लाह की कसम खा के कहता हूं जब से तू यमन से कदम निकाला और मदीना जब तक मेरे पास नहीं पहुंच गया, ये तेरी तकलीफ तेरी आमद जाए नहीं गई। अल्लाह की कसम खा के कहता हूं मा मररत बिहजरिन वला शजरिन वला वबरिन वला मुदर, जब से तू चला है किसी पहाड़ के करीब से गुजरा, किसी दरख्त के नीचे से गुजरा, कहीं किसी दरो दीवार आबादी के करीब से गुजरा और कहीं झोपड़ों के करीब से गुजरा, अल्लाह की कसम जितने जिस रास्ते से तू आया उस रास्ते के जर्रे जर्रे के अल्लाह जर्रे जर्रे को अल्लाह ने हुक्म दे रखा है कि इसकी आमद को याद रखना और रिकॉर्ड करना, कियामत के दिन इसका भी हम इस बंदे को बदला देंगे। कौन सी जगह है जहां आप आजाद समझे अपने आप को? आज छोड़ दिया ये कैमरा ले लिया, हराम हलाल इस मोबाइल में पता नहीं घंटों इंसान बंद कमरे में है, बच्ची बंद कमरे में है, लड़का अपने रूम में है, दरवाजा अंदर से लॉक है, सोचता है ना डैडी देख रहे हैं ना मम्मी देख रही हैं। ये वही हरकत करेगा बंद कमरे में जो एहसान से महरूम होगा। अगर एहसान है तो समुंदर में डूब करके भी उन बुराई नहीं करेगा। क्यों? इन्ना अल्लाह कान अलैकुम रकीबा, लोगो अल्लाह ताला तुम पर रकीब है। अल्लाह ताला हम सबको एहसान नसीब फरमाए। और आगे जरा बढ़ो, इतनी सारी चीजों के बावजूद ये आखिरी चीज और बताएं कि इंसान अपने अंदर अगर एहसान पैदा ना करे, मुराकबा की फिक्र ना हो, तो बड़ा भूला हुआ इंसान है। कुरान पाक की आयत, क़यामत के दिन एक इंसान कहेगा इलाहा आलमीन आज अदल व इंसाफ का दिन है, हाँ है, तो क्या कहना चाहता है? कोई कोई चीज बगैर गवाही के काबिले कबूल नहीं होती, हर चीज गवाही से कबूल होती है। अल्लाह फरमाते हैं ठीक है, हर चीज गवाही। तो ये जितने ये हमारे गुनाह ये सब रखे हुए हैं, हम इनमें से कोई गुनाह का इकरार ही नहीं करते जब तक कि आप गवाहों से साबित ना करें। अल्लाह अकबर। फिर बड़ा होशियार अल्लाह फरमाता है ठीक है गवाह पेश करेंगे, तो जालिम क्या कहता है? गवाह भी हमारे अपने हो, आपकी मर्जी के नहीं, हमारे अपने सगे हो, माँ हो, बाप हो, भाई हो, बीवी हो, बेटा हो, नूर नजर हो, नूर चश्मी हो, या अल्लाह अकबर, सब अपने हो। वो सोचता है कि माँ कहाँ हमारे खिलाफ गवाही देगी, हमारा बेटा हमारा बाप हमारे खिलाफ क्या गवाही देगा। गवाही हर गुनाह पर गवाह हो और गवाही भी हमारी अपने हो। अल्लाह फरमाते हैं ठीक है जैसे तू करता है वैसे। अल्यौम नख्तिमु अला, पढ़ो भाई, अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अरजुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह फरमाते ठीक है आज हम तेरे मुंह पर ताला लगा देते हैं, तेरे हाथ और तेरे जिस्म पैर तेरे जिस्म से हम तेरे ऊपर गवाही दिलवाते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने जिस्म को हुक्म दिया जबान बंद, ऐ जिस्म के आदा जितना गुनाह इसने तुझसे किया है, हाथ पैर आंखें कान, ये ना समझना कि हाँ ये कान छूट जाएगा आंखें छूट जाएंगी, हम तो समझते हो शराब खाने में जाएंगे जब भी हमें जरूरत है, नहीं, ये कानों कान आंख, ऐ कान तुझसे जितनी गलत बातें इसने सुना है तू बयान कर दे, ऐ आंख जितनी हराम चीजें तुझसे देखी है तू बयान कर, और ऐ हाथ जितने गुनाह का काम तुझसे किया है तू बयान कर, और पैर का हुक्म होगा जहां जहां गलत जगह गया है पैर तू बयान कर दे। जब बयान करने लगेंगे तो चीख उठेगा चिल्ला लिमा शहीद तुम आ रही ना, अरे आकान तेरे ही मदा के लिए तो मैंने सब कुछ किया था, ऐ आंख तुझे ठंडा करने के लिए तो मैंने हराम चीजें देखी थी, अपने पैर को से खिताब करता है, तेरे ही मदे के लिए तो मैं गया था चल करके,
लिमा शाहिद तुम अलैना, मेरे खिलाफ तुमने क्यों गवाही दिया, जिसमें के सारे आदा कहते हैं अंतकल्लाहुल्लदी अंतका कुल्ल शै। हम मजबूर हैं आज कायनात की सारी चीजों का क्यों, सारी चीजों के बोलने का हुक्म जिस रब ने दिया है उसी ने हमको भी दिया है कि हमारे तरीके जो तुमने किया है हम भी उसे बयान कर दें। इंसान इस तफसील को याद रखे और अपने अंदर एहसान पैदा करे, और एहसान इबादत में खास तौर से मेरे भाई इबादत में सबसे पहले नमाज। इसीलिए गालबन नबी अलैहिस्सलाम ने बहुत ज्यादा ताकीद की। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला नो कहती हैं आज हमारी नमाजें बेरूह बेजान क्यों हैं, नियत बांध करके खड़े हो गए तो 24 घंटे में जो भूली रहेंगे वो सारी चीजें अब याद आ जाएंगी, और उसी में कहीं मोबाइल की घंटी बज गई या तरह से जेब पाकिट हरकत करने लगा तो नमाज ही लेकर के सब कुछ चला गया मोबाइल। क्यों, एक हालत ये है हमारी नमाज, क्यों हमारी नमाज में एहसान नहीं है, नमाज तो पढ़ एहसान नहीं है। और एक नमाज उनकी थी जिनके अंदर एहसान था, सूरह कहफ की तिलावत कर रहे हैं, तहज्जुद की नमाज है, रात का वक्त है, अल्लाह रात का वक्त है, सन्नाटा है, पहरेदारी के लिए रास्ते में खड़े थे, नमाज पढ़ रहे हैं, इतना मजा आ रहा है, तीर लगा तीर फेंक दिया, दूसरा तीर लगा उसको भी फेंक दिया, तीसरा आया उसको भी फेंका, आखिर में कहते हैं कहीं ऐसा ना हो तीर लगते लगते खून ज्यादा निकल जाए, बेहोश होकर के गिर गया तो दुश्मन आ जाएगा, इसलिए जरा नमाज हल्की करो, सलाम फेर करके साथी को जगा। अल्लाह अकबर, आखिर वो भी तो नमाजी थे, मुसलमान ही थे, हमारे ही आबा वाजदाद थे, उनके पास एहसान था, हमारे नमाजों में एहसान नहीं है। अंताबुदल्लाह कान्ना का तरा फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, आखिर वो उनकी भी नमाज थी, हमारी नमाजों का असर क्या है, सब कुछ हमें याद आ गया। वजह यही है कि उनकी नमाजों में जब एहसान था तो नमाजों में खुशू खुजू, न उनको गर्मी का एहसास, न मक्खी और मच्छर का एहसास, बिच्छू डंक भी मार दिया तो डंक का एहसास नहीं, नमाज में इतना मुनहमिक इतने मशहूर इतने मजे में आ गए, किस में ना फर। बल्कि हजरत उरवा बिन सुबैर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है उनकी नमाज एहसान वाली जब नमाज थी, डॉक्टर ने उनको कुछ चोट लग गई जिसकी बिना पर पैर नमे नासूर हो गया, जहर फैल गया, पैर काटना है, अल्लाह की कसम और रखीन कहते हैं उनका पैर काटने की बारी है तो कहीं पैर नहीं कटाऊंगा, तो लोगों ने कहा सबसे आसान है डॉक्टर साहब ये नमाज पढ़ने लगे पैर काट लो इनको पता नहीं चलेगा, नमाज में उनका पैर काट लिया गया, गंवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सुरैया से जमीन पर आसमान ने हमको दे मारा, हमारे असलाफ के अंदर एहसान था तो उनकी नमाजें जान वाली थी रूह वाली थी। कद फलहल मुमिनून अल्लदीनहुम फी सलातिहिम खाशिउन, और जब हमारी नमाजों में एहसान नहीं रह गए हमारे अंदर तो हमारी नमाजें बेजान और बेरूह हो गई हैं मेरे भाई। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आया और उसने कहा या रसूलल्लाह हदिसनी हदीसन वजअलहु मौजदन, या रसूलल्लाह आप मुझे कोई हदीस सुनाएं लेकिन वजअलहु मौजदन, बिल्कुल मुख्तसर बताए बयान कीजिएगा, लंबी हदीस हमको नहीं चाहिए, यानी हदीस भी सुनता है बद्दू तो इतने शर्तों के साथ, या रसूलल्लाह हदिसनी बिहदीसिन, आप मुझे हदीस सुनाए व औजिदली, और बिल्कुल मुख्तसर कीजिएगा, लंबी हदीस नहीं सुनाना। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मुख्तसर चाहता है तो सबसे आसान हदीस क्या है, सल्ले सलात मुअद्दईन, सल्ले सलात मुअद्दईन, आसान है सल्ले सलात मुअद्दईन,
अगर तुम यही चाहते हो सल्ले सलात मुअद्दिन का अन्ना का तरा, तुम ऐसी नमाज पढ़ो गोया कि अपने रब को अपनी आंखों से देख रहे। बस नबी अलैहिस्सलाम ने उनको नमाज का ऐसी नमाज पढ़ने का हुक्म दिया। सलाते मुअद्दे क्या है? सलाते मुअद्दे कहते हैं कि आदमी ये सोच करके नमाज पढ़े, दो चीजें, अल्लाह हमको देख रहा है, हम अल्लाह को देख रहे हैं, और दूसरी चीज क्या है दोस्तों, ये समझे कि नमाज का मौका तो मिल गया है लेकिन अब पता नहीं फजर मिले कि फजर जो है कब्रस्तान में हो। ये तो नमाज मिल गई हमें ऐसा कि फजर की कोई गारंटी नहीं। आप हजरत आने फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी नमाजें खुशू खुदू के साथ हो, तुम्हारी नमाजों में एहसान हो, तो अबू सईद खुदरी एक ही रास्ता है कि नमाज पढ़ो तो इस नियत से पढ़ो, तसव्वुर के साथ नमाज पढ़ो कि जिंदगी की आखिरी नमाज है। और जिंदगी की आखिरी नमाज की मिसाल समझनी हो तो खुबैब रदी अल्लाह ताला अन्हो, किस्सा मालूम है ना, सही बुखारी की रवायत, साल भर जेल में रहे और काफिरों कुफार मक्का ने फैसला किया कि तनईम जहां मस्जिद आयशा है आज, वही तनीम जगह वहां ले जा करके इनको सूली पर लटकाया जाएगा। बहरहाल जिस दिन सूली पर लटकाने का मामला आया, हथकड़ी लगाई गई, जेल से निकाले गए, तनीम ले जाए गए, कहा ये देखो सूली का फंदा लटक रहा, ये तुम्हारे ही लिए है, अब बताओ तुम क्या चाहते, तुम्हारी क्या तमन्ना है? अल्लाह अकबर। कहा कि बस एक ही तमन्ना है। कहा क्या? कहा कि हमें दो रकात नमाज पढ़ने का मौका दे दो। जो नेकी रसूलल्लाह मेराज से अल्लाह के पास से लेकर के आए थे, आज अगर हम अल्लाह के पास जा रहे तो हमें वही दो रकात नमाज पढ़ने की इजाजत दे दो। कुफार मक्का ने कहा पढ़ लो, पढ़ो तुम। दो रकात पढ़ी, सलाम फेर दिया, कुफार मक्का से कहा ए कुफार मक्का, अल्लाह की कसम खा के कहता हूं आज जो हमें नमाज में मजा आया है, जिंदगी में इतना मजा हमें कभी नमाज में आया ही नहीं था। इसको कहते सलाते मुअद्दे। और अल्लाह की कसम सलाम फेरने का दिल नहीं कह रहा था, लेकिन तुम लोग इंतजार कर रहे थे, हमने सोचा कि अगर मैं और लंबी पढ़ूं, नमाज में इतना मजा आ रहा है कि और जरा लंबी पढ़ लूं, लेकिन मैंने मुख्तसर इसलिए कर दिया कि तुम जालिम लोग कहोगे मुसलमान मौत के डर से नमाज लंबी पढ़ रहा है। ये है आखिरी नमाज सलाते मुअद्दे। सूली के तख्ते पर चढ़ गए और वहां काफिरों ने कहा अब तो तुम चाहते होते तो होगे कि तुम्हारी जगह पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते और तुम अपने बाल बच्चों में होते। अब पता चला, कहा जालिमो अल्लाह की कसम खा के कहता हूं मैं तो चाहता हूं हमें हजार मरतबा सूली पर लटकाया जाए लेकिन नबी के पैर में कांटे भी ना चुभें। फिर जरा सुनो, वही सूली के तख्ते पर हैं, नबी अलैहिस्सलाम को पता भी नहीं, मस्जिद नबवी में सहाबे कराम के साथ बैठे हुए हैं। जैसे सूली के तख्ते पर गए, आंखों में आंसू, नबी के दीदार की ख्वाहिश और तमन्ना, जबान हिलाई, हाथ तो खूब बधे हुए थे, कहा अल्लाहुम्मा बल्लिग अन्ना नबीयना अस्सलाम, हे अल्लाह नबी का दीदार तो नहीं कर सकता, काश कि जैसे तेरी मुलाकात के लिए दो रकात आखिरी जिंदगी की नमाज पढ़ने का मौका मिला, काश कि आखिरी दीदार भी नबी का नसीब हो जाता, लेकिन ये जालिम इजाजत नहीं देंगे। अल्लाहुम्मा बल्लिग अन्ना नबीयना अस्सलाम, बस अल्लाह एक ख्वाहिश है, मुझे तो नहीं, मैं नहीं जा सकता, लेकिन मेरा आखिरी सलाम अपने नबी को मदीना पहुंचा दे। इधर सूली के तख्ते पर अल्लाहुम्मा बल्लिग अन्ना नबीयना सलाम कह रहे हैं, इधर जबान से निकला, सहाबे कराम कहते मस्जिद नबवी में जाकर रसूल बोल पड़ वालेकुम अस्सलाम या खुबैब कतलूहु कातलहुमुल्लाह। सहाबा ने कहा क्या हुआ या रसूल अल्लाह? आने फरमाया खुबैब ने सलाम भेजा और जिब्राइल अमीन सलाम लेकर के आए और बता रहे काफिरों ने तुम्हारे भाई खुबैब को शहीद किया, अल्लाह उन कमबख्तों को भी बर्बाद कर दे। मेरे भाई इंसान सलाते मुअद्दे, वो आखिरी नमाज, जब भी मुसल्ले पर आए इंसान
तो अपने अंदर एहसान पैदा करे। इसीलिए अल्लाह अकबर हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस रदियल्लाहु तआला अन्हुमा कहते हैं, नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह आप मुझे कुछ वसीयत करें और मुख्तसर करें। आपने साथ में सल्ले सलात मुअद्दिन, सलात मुअद्द पढ़ो, और नंबर दो वही असमी माफी ए दिन्नास, लोगों के पास क्या माल दौलत है कभी उस पर निगाह नहीं उठाना। नंबर तीन वैयाकुमायहतज़िर, ऐसी बातें ना करो कि हमेशा लोगों से माफी मांगनी पड़े, अपनी खुद अंदर खुददारी पैदा करो। मेरे भाइयों ये एहसान के मुतालिक बातें थी। एक बात और बता दें, जिस तरह से नमाज में एहसान है ऐसे ही सारी चीजों के अंदर एहसान होना चाहिए जिंदगी के हर हालात में। इसीलिए इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह बसनद सही हजरत उबादा इब्न साबित और रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नकल किया, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो इन मिन अफ़ज़ल ईमानिल मरई सुन लो अच्छी तरह से याद रखना, मिन अफ़ज़ल ईमानिल मरई, एक आदमी का सबसे अच्छा ईमान उसका हुआ करता है जिसके दिलो दिमाग में हर वक्त ये बात हो कि अन्नल्लाह माहू है सुमाकान, वो दुनिया में कहीं भी है दुनिया कोई ना हो लेकिन अल्लाह उसके साथ है, ये ईमान का सबसे आला मकाम है। नबी अलैहिस्सलाम ने साथ फरमाया, तबरानी की रवायत अबू उमामा अल-बाहिली रदियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, लोगो सलासतुन फी दिल्लिल्लाह यौम ला दिल्ल इल्ला दिल्लु, तीन किस्म के आदमी हैं जिनको अल्लाह ताला कयामत के दिन अर्श के साए में रखेगा जहां कोई साया नहीं होगा। उन तीनों में से कौन है, वराजुलुन वराजुलुन खराजा तवज्जहा वयालमु अन्नल्लाह माहु, एक वो इंसान अपने घर से निकला, दोस्त है बाप से निकला, बाल बच्चों से निकला, कहीं भी जा रहा है लेकिन घर से निकलने लगता है तो सोचता है माँ बाप दोस्त है बाप तो नहीं, लेकिन जहां भी रहेंगे अल्लाह तो हमें देख रहा है। जरा सोचो अल्लाह ताला ने साथ में सूरत हिज्र की आयत वलकद अलिमनल मुस्तकदमीन मिनकुम वलकद अलिमनल मुस्तअखिरीन, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं, ये एहसान पैदा करने की बड़ी जबरदस्त दावत है। इमाम तिर्मिदी इमाम तिर्मिदी इमाम नसई और इसी तरह से अहमद बिन हम्बल बहुत सारे लोगों नकल किया, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि नबी अलैहि मस्जिद के अंदर एक बड़ी हुस्न जमाल खूबसूरत औरत आती थी मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए, अभी पर्दे का हुक्म नादिल नहीं हुआ था, बड़ी कहती है कि मिन अहसनिन्नास, मशहूर था कि मदीने में इससे ज्यादा हुस्न जमाल वाली कोई औरत है ही नहीं। मस्जिद से रोका तो नहीं जा सकता था, अभी पर्दे वाली आयत भी नहीं नाजिल हुई थी। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं, अल्लाह अकबर, कि कुछ लोग तो बेचारे अव्वल वक्त आते हो और सीधे अगली सब में जाके खड़े हो जाते ताकि उस औरत पर निगाह, अल्लाह ताला ही तक्वा हमारे अंदर भी पैदा करे। ये अच्छे लोग थे, अव्वल वक्त आते और कहां खड़े हो अगली सफ़ उस औरत से दूर रहे। और इसके बरखिलाफ बहुत मनचले मुसलमान क्या कलमा को लेकिन दिल में निफाक रहता था वो भी थे, और वो कोशिश करते थे कि सबसे आखिरी सफ में खड़े हो, मुनाफिकन होता है ना, सबसे आखिरी सफ में खड़े हो, नबी का रुख उधर सहाबा का रुख उधर, सबसे पीछे हम आखिरी सब हमारे पीछे औरतें, तो सजदे में जाएंगे तो इस तरह से टांगों के बीच से और बाहों के बीच से उस औरत का दीदार करेंगे। अल्लाह अकबर, और सोच रहे थे मैंने ऐसा काम किया किसी को नहीं पता चलने दिया, ये हरकत की उन्होंने, सूरह हिज्र की आयत नंबर 24 अल्लाह ना देखी,
وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ۔ اے لوگوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھ رہے ہیں، ابو بکر، عمر نہیں دیکھ رہے، عورت بیچاری بھی نہیں دیکھ رہی جس کے اوپر غلط نگاہ اٹھا رہے ہو، لیکن وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ، تمہارے اگلی صف میں کون ہے، کیا کرتے، وہ بھی میں دیکھ رہا ہوں، اور پچھلی صف میں ٹانگوں کے بیچ سے تم کیا دیکھتے ہو، تمہاری ساری حرکتیں بھی میں دیکھ رہا ہوں۔ آیت نازل کر دی۔ اللہ کی پکڑ سے بچ سکتے ہو؟ اللہ اکبر۔ ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم ولا خمسۃ الا هو سادسہم۔ اے لوگو، تم کہیں تین آدمی بیٹھتے ہو، کتنا بھی لاکھ کر لو گے، لیکن چوتھا اللہ ضرور رہتا ہے۔ پانچ بیٹھو گے، چھٹا اللہ ضرور رہے گا۔ زیادہ بیٹھو یا کم، لیکن کہیں بھی بیٹھو گے، اللہ تعالیٰ اپنے علم، اپنی قدرت، اپنے بصیرت کے بصارت کے ذریعے موجود ہے، تمہیں دیکھ رہا ہے۔ ہر حال میں اللہ تعالیٰ ہمیں گھیرے ہوئے ہے۔ اسی لیے نبی علیہ السلام نے ساتھ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے، اوصانی خلیلی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کیا، دیکھو، اخشى ان اخشى اللہ، ہر وقت اللہ تعالی سے ڈرتے رہیں۔ اور ڈر کیسے پیدا ہوگا؟ اس تصور سے ڈرے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اگر ہم اللہ کو نہیں دیکھ رہے تو کم سے کم ہم کو اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالی ہمارے اندر احسان پیدا کرے۔ سنن ابی داؤد کی روایت مختصراً، احمد، طبرانی، صغیر کی مفصلاً، ایک دن اللہ کے رسول نے پوچھا، لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، ایمان کا مزہ کیسے ملے، مسلمان ہونے کا مزہ کیسے ملے؟ آپ نے فرمایا، جو انسان توحید پر قائم رہے، اللہ کے ساتھ کوئی شرک نہ کرے، توحید خالص ہو، صدق کے دل سے زکات دے، وزکا نفسہ، اور اپنے نفس کو پاک کر لے، ایمان کا مزہ مل گیا۔ مسلمان ہونے کا مزہ، ایمان کا مزہ ملنے کے لیے کتنی شرطیں آپ نے بیان کیا؟ تین، توحید خالص، ہر قسم کے شرک سے پاک۔ نمبر دو، اللہ اکبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وآتا زکات مالہ، خوش دلی کے ساتھ آپ مال کی زکات نکالیں۔ نمبر تین، وزکا نفسہ، اپنے نفسوں کو پاک کر لے۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، وما تزکیت نفسہا، نفس کے پاک کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اب نے فرمایا، ان یعلم ان اللہ معہ حیث ما کان، نفس کے پاک کرنے کا مطلب ہے کہ ہر وقت یہ مومن تصور اور یقین رکھے کہ ہم کہیں بھی ہیں، اللہ ہمارے ساتھ، اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے، ایک لمحہ بھی اللہ تعالیٰ کی نگاہوں سے اوجھل۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے اندر اخلاص پیدا کرے۔ میرے بھائیو، اللہ اکبر، امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ ایک صاحب روضے سے تھے، شعب الایمان میں نقل کرتے ہیں، روضے تھے، بڑی پیاس لگی، بچے بھی ادھر ادھر، بیگم بھی کہیں ادھر ادھر چلی گئی تھی، اکیلے تھے، اور پرانے زمانے میں مٹی کا برتن آتا تھا پانی ٹھنڈا کرنے کے لیے، سوچا قدا کر لیں گے، آج تو جان نکل رہی، پیاس لگی، پی لو، دروازہ اندر سے لاک بھی کر دیا تاکہ پانی پینے لگے تو کہیں ایسا نہ ہو بیوی آ جائے یا بچے آ جائیں، کسی کو پتہ نہ چلے، اور دستی وغیرہ رکھ لی، پی کے خوب ہوٹ سکھا لوں گا، اس کے بعد دروازہ کھولوں گا۔ کہتے ہیں کھولا، سب کچھ بند کیا، کہتے جیسے میں پانی گلاس یہاں تک لایا پینے کے لیے، کہتے ایک آواز آئی، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر۔ اے روزے دار، تو کیا سمجھتا ہے، دروازہ کر لیا تیری بیوی نہیں دیکھے گی، دروازہ بند کر لیا بچے نہیں دیکھیں گے، اور تو خیانت کر رہا ہے دروازہ بند کر کے، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا یہ تجھے یقین نہیں کہ تیرا خالق تجھے دیکھ رہا ہے؟ روزے دار کہتے، واللہ وہیں میں نے رکھ دیا، بلا یا ربی، کیوں نہیں؟ کہتے ہیں روزہ پورا کر لیا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
रात को जब गश्त कर रहे थे, सुना होगा हर हर मौके पर इन्नल्लाह कान अलैकुम एहसान आ जाए, दीन दुनिया के सारे मामलात मेरे भाई दुरुस्त हो जाए। बहुत अच्छा किस्सा मशहूर है, सुना होगा आप लोगों ने। रात को गश्त कर रहे थे, एक घर से आवाज आ रही थी, किस्सा मालूम है ना, आदवार क्या कान लगाया तो बूढ़ी करेगी, बेटी जल्दी उठो पानी मिला दो वरना उजाला हो जाएगा, दूध में पानी मिला दो वरना उजाला हो जाएगा। वह लड़की कहती है अम्मी जान उमर फारूक ने मना किया है, पानी नहीं मिलाना चाहिए। कहा उमर सोया होगा, उमर को क्या खबर है, मिला दो। बच्ची कहती है या उम्मा उमर या नाम वरा वो उमर मिला या नाम, उमर तो सो रहा है लेकिन उमर करब तो जग रहा है, वो देख रहा है कि मैं पानी मिला रही हूँ ना। वाह अकबर, उमर फारूक उस बच्ची के जवाब से इतना मुतासिर हुए, एक निशान लगाया, चले गए। सुबह मालूम किया तो पता चला कि यतीमा बच्ची है। फिर बच्चों का जायदा लाया कि हमारे घर में कोई बच्चा ऐसा है जो उसे शादी करें, अल्हम्दुलिल्लाह बहू बनाए। आगे चल करके उसी और लड़की की दीनदारी तकवा शियारी की बरकत से आगे चल करके उसी की नस्ल में खलीफे राशिद उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। अब आप बताएं, बंद कमरे में रात की तारीकी में एक गिलास पानी दूध में डालकर के मिलाने से मना करने वाली चीज क्या थी? उमर नहीं थे, सिर्फ तकवल्ला और एहसान जो होता एहसान था। इसीलिए मेरे भाइयों, एहसान एक बेहतरीन नेकी है, अल्लाह ताला हम सब के अंदर एहसान पैदा करे। और उसका सबसे आसान तरीका यही है कि जब खड़े हो जाएं तो देख लें कि अल्लाह ताला देख रहा है। और अगर ना समझ में आए तो मैंने कहा कैमरा वाली मिसाल याद रखना अपने, बैंक में कभी हाथ इधर उधर नहीं, गाड़ी देखो हाथ कितनी ज़्यादा करता है, कितने अहतमाम के साथ करता है, समझ गए। अरे भाई कैमरा से भी ज़्यादा तो कम से कम अल्लाह ताला का कैमरा ज़्यादा फिट है ना, वो तो कभी कैंसर होने वाला नहीं है, तो एहतियात कर लो कहीं तो ना रखो। अल्लाह ताला हम सबको मिलकर तौफीक नसीब फरमाए। बाकी इंशाल्लाह फिर कभी औकाफ ने मौका दिया तो इंशाल्लाह अकुलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैह।